अगर कोई कहे कि यार मैं वीडियोस देख रहा हूँ आपका ये कीबोर्ड लेने, तो उसको कितना का देंगे? वैसे तो इसकी प्राइस ऊपर नीचे होती रहती है, लेकिन इंशाल्लाह उसके साथ पूरा हम कंप्रोमाइज़ करेंगे, इंशाल्लाह अच्छी प्राइस देंगे उसको। वैसे आज की जो प्राइस है वो 7500 है। जी हाँ फ्रेंड्स, सुन रहे हैं, नुमान भाई कह रहे हैं जो वीडियो का मतलब रेफर दे कि हम वीडियो देख रहे हैं तो ये आपके साथ ज़रूर कोऑपरेट करेंगे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मोहम्मद इरफान और आप देखें हमारा यूट्यूब चैनल रिव्यूज़ विद शम्स। फ्रेंड, इस वक्त मौजूद हूँ F7 गेम सेंटर। इस वक्त हमारे पास नुमान भाई मौजूद हैं जो कि आज हमें कुछ एक नई चीज़ दिखाने वाले हैं, कुछ नया दिखाने वाले हैं। तो हम उनसे पूछेंगे वो आज हमें क्या नया दिखाने वाले हैं और इसके बारे में हमें इन्फॉर्मेशन भी देंगे और आपको वो कौन सा रिकमेंड करते हैं ये भी बताएंगे। तो फ्रेंड चलते हैं बिना टाइम वेस्ट किए नुमान साहब के पास। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नुमान भाई, आज हमें आप क्या दिखाने जा रहे हैं नया? वैसे तो यहाँ पे हर चीज़ नई है व्यूअर्स के लिए, गेम्स कंसोल हैं, लेकिन जो मैं आपको आज दिखाने जा रहा हूँ वो है कीबोर्ड। ये मैकेनिकल RGB कीबोर्ड्स हैं। इसके बटन मैकेनिकल होते हैं, मतलब कि डस्ट प्रूफ भी होते हैं। और ये इसमें डिफरेंट कंपनीज़ है, ये रेड ड्रैगन है, फ़िलिप्स है, HP है और भी बहुत सारे T-Dagger वगैरह सारी क्वालिटी है। लेकिन ये जो रेड ड्रैगन के कीबोर्ड हैं ये बहुत अच्छे हैं, इनकी लाइटिंग बटन वगैरह बहुत ही प्यारे हैं। नुमान भाई, ये ड्रैगन का है, फीचर्स क्या है? ये ड्रैकोनिक कीबोर्ड है। ये एक तो वायरलेस है, RGB लाइट है और ब्राउन स्विच के साथ है। इसका मॉडल नेम है K530। लेकिन ये छोटा सा नज़र आ रहा है, क्या हमारे ये काम आ पाएगा? छोटा ज़्यादा इजीली होता है क्योंकि ज़्यादातर अब तो हर चीज़ स्मार्ट होती जा रही है, तो उन्होंने कीबोर्ड भी स्मार्ट है। ये है 60%। इसमें एक्स्ट्रा जो नंबर्स होते हैं वो नहीं है, वो इधर ही सामने उन्होंने शो। इसकी और स्पेसिफिक क्या है और इसमें क्या क्या फ़ीचर हैं जो मतलब इसमें अपडेट किए हैं? इसमें एक तो ये वायरलेस है, दूसरा लो पावर कंजप्शन है और उसके अलावा 61 कीज़ हैं, RGB बैक लाइट है, बिल्ट इन बैटरी है, टाइप C केबल लगती है इसमें, बैटरी भी खुद ही चार्ज होता है। मतलब कि प्राइस क्या है? ये प्राइस मिलेगा आपको 7500 का। अगर कोई कहे कि यार मैं वीडियोस देख रहा हूँ आपका ये कीबोर्ड लेने, तो उसको कितना का देंगे? वैसे तो इसकी प्राइस ऊपर नीचे होती रहती है, लेकिन इंशाल्लाह उसके साथ पूरा हम कंप्रोमाइज़ करेंगे, इंशाल्लाह अच्छी प्राइस देंगे उसको। वैसे आज की जो प्राइस है वो 7500 है। जी हाँ फ्रेंड्स, सुन रहे हैं, नुमान भाई कह रहे हैं जो वीडियो का मतलब रेफर दे कि हम वीडियो देख रहे हैं तो ये आपके साथ ज़रूर कोऑपरेट करेंगे। तो फ्रेंड चलते हैं अगले कीबोर्ड की तरफ। नुमान भाई, हमें अगला कीबोर्ड दिखाएं। मेरा कीबोर्ड है फ़िलिप्स का G404। ये भी RGB लाइट्स और मैकेनिकल कीबोर्ड है और इसके भी स्पेक्स बाकी सेम है। बैटरी है, ये वायर वाला है, इसमें बैटरी नहीं होगी और वायर वो USB वाली होगी। उसके अलावा बाकी सेम काम है। फ़िलिप्स भी अच्छा ब्रांड है। तो ये बैटरी क्या काम करती है? उसमें बैटरी थी पहले वाले में, बैटरी है, इसमें बैटरी नहीं है, तो बैटरी का मतलब उसमें मकसद होता है क्या? ये मतलब कि ये वायरलेस है और इसमें आप चार्ज करके दोबारा जहाँ भी बैठ के चला सकते हैं। बड़ी LCD लगा लें तो उस पर कनेक्ट करके आप गेमिंग के लिए वो मोस्टली यूज़ होता है तो ये भी गेमिंग के लिए, लेकिन ये वायर वाला है, वायरलेस नहीं है। इनमें से उसमें से बेस्ट कौन सा है? देख लें, रेड ड्रैगन बहुत अच्छी कंपनी है। बेस्ट तो यही है कि रेड ड्रैगन ही ले बंदा, क्योंकि उसमें एक तो स्मार्ट होते हैं और प्राइस भी अच्छी होती है इनकी। इसकी प्राइस क्या है? ये वायर वाला है, वायर वाला जो होते हैं वो थोड़े सस्ते होते हैं। ये 5000 का मिलेगा आपको। बाकी अगर जो आपकी वीडियो देख के आएंगे उनके लिए इंशाल्लाह और भी मुनासिब कीमत होगी। फ्रेंड, जो अभी नेक्स्ट कीबोर्ड है वो पहले ड्रैगन का छोटा था, अभी उससे बड़ा है। इसके जानते हैं इसके फीचर्स क्या है और इसकी फैसिलिटीज़, हमें ये कितनी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता है। तो नुमान भाई, वो आपने पहले इसका छोटा मतलब मिनी साइज़ दिखाया, ये थोड़ा बड़ा है, तो इसमें क्या फ़र्क है? बस साइज़ का फ़र्क है। इसमें 110-15 बटन हैं इसमें, मतलब मल्टीमीडिया के भी बटन आ जाते हैं तकरीबन, कम सारे तमाम बटन इसमें आ जाते हैं। ये RGB लाइट्स है लेकिन ये वायर वाला है और इसके भी एस्पेक्ट बाकी सेम है सारे, बस ये वायर वाला है। नहीं, और कोई बंदा आके कन्फ्यूज़ है, यार ये बड़ा है ज़्यादा काम करेगा, वो छोटा है वो इतना काम नहीं करेगा। काम तो सेम करते हैं, बस बटन एक्स्ट्रा है। ये है कि इस पर थोड़ा स्पीड हो जाएगी आपकी टाइपिंग पे, बटन नंबर वाले अलग हैं, वहाँ पे ज़्यादा स्पीड हो जाती है। और उसके अलावा बाकी लाइट्स वगैरह हैं, बाकी सेम है सारा कुछ। ये वेट में भी थोड़ा ज़्यादा है, वो वेट में भी थोड़ा कम है। इसके जो बटन वगैरह हैं वो प्रेस करने में, जो कि प्रेस वगैरह करने में कोई मतलब ईजिली कौन सा है? सॉफ्ट, ये नहीं मतलब यार उंगली थका दे। नहीं, उंगलियां तो दोनों नहीं थकाएंगे। मैकेनिकल कीबोर्ड जो होता है वो बहुत ही सॉफ्ट होता है और उंगलियां वगैरह की ये टेंशन नहीं है, क्योंकि ये कोई लोकल कंपनी नहीं है जिसके बटन ख़राब हो जाए। अगर आपके बटन ख़राब हो जाते हैं तो ये एक्स्ट्रा आपको बटन भी होते हैं इसमें और बटन उतार के आप दूसरे लगा सकते हैं उसकी जगह पे। तो इसकी प्राइस क्या है? ये 8000 का मिलेगा आपको। 8000? क्योंकि इसमें बटन वगैरह एक्स्ट्रा फीचर्स हैं तो इसलिए बाकी सेम प्राइस है। जी हाँ फ्रेंड्स, HP जो कि बहुत ही अच्छी
और एक यूनिक कंपनी है। अब इसका हम रिव्यू करने जा रहे हैं, तो हम इसकी प्राइस भी पूछते हैं और इसमें कौन से फीचर हैं, और जो बाकी हमने 3 अभी तक रिव्यूज़ कर लिए हैं जिनका हमने इन्फॉर्मेशन ले लिया है, और इसमें क्या डिफरेंस है। तो चलते हैं नुमान भाई के पास। नुमान भाई, अभी आप अगला हमें कौन सा कीबोर्ड दिखाने जा रहे हैं और इसके फीचर्स वगैरह बताइएगा। जी, अगली कंपनी जो है इसमें पीसी में जो आती है गेमिंग में, वो HP है। HP भी बहुत अच्छी कंपनी है। ये रेड ड्रैगन से वैसे ब्रांड तो अच्छा है, रेड ड्रैगन चाइना का है तो ये भी चाइना का, लेकिन ये भी बहुत अच्छी कंपनी है। इसका मैं आपको आज दिखाऊंगा वायर वाला कीबोर्ड। ये भी RGB लाइट्स है, मैकेनिकल कीबोर्ड है। इसमें भी बटन वगैरह आप रिमूव कर सकते हैं। ये भी 100% बटन वाला है। इसके भी एस्पेक्ट बाकी सेम है, सॉफ्ट बटन है, स्लिम भी है, और हर चीज़ इसकी एडजस्टेबल है। लाइट वगैरह आप डिम कर सकते हैं, लाइट के RGB लाइट चेंज कर सकते हैं, किस तरह की जिस तरह की आपको पसंद है वो आप चेंज कर सकते हैं। फ़िलिप्स में, ड्रैगन में और HP में फ़र्क क्या है, और इसमें से बेस्ट कौन सा है? बेस्ट तो सारे हैं, लेकिन प्राइसेस का फ़र्क है इसमें। मतलब कि रेड ड्रैगन की हाई प्राइस है, उसके बाद फ़िलिप्स आ जाता है, फिर HP आ जाता है। प्राइस लो हो जाती है लेकिन चलते सेम ही हैं। बट गेमर जो होते हैं वो ज़्यादा रेड ड्रैगन को फॉलो करते हैं, क्योंकि उसमें ज़्यादा आपको चीज़ें मिल जाती हैं, लाइट्स एक्स्ट्रा मिल जाती हैं, और उसके अलावा बटन्स वगैरह एक मतलब कि नई चीज़ आ जाती है उसमें। फ़िलिप्स वगैरह भी है तो सेम, लेकिन थोड़ा सा फ़र्क है, इसका ओल्ड मॉडल टाइप बनाते हैं ये, बस यही कुछ है। आप व्यूअर्स को कौन सा रिकमेंड करेंगे? रेकमेंड तो सारे करेंगे, है तो बहुत अच्छे। अगर आप बजट क्या है, अगर आपका बजट ज़्यादा है तो आप रेड ड्रैगन का ले लें, अगर कम है तो HP का ले लें, बाकी चलते तो सेम है। ये आपको ऑफिस के लिए भी बेहतरीन यूजेबल है और गेमिंग के लिए भी बहुत अच्छे हैं। फ्रेंड्स, अभी एक और बहुत ही स्मॉल सा मिनी सा ये कीबोर्ड है। इसकी हम प्राइस भी चेक करेंगे, प्राइस का भी पूछेंगे और इसके बारे में इन्फॉर्मेशन भी लेंगे, और ये कौन सा मॉडल है, ये कितना काम करता है, कितना फास्ट काम करता है, और आपको कितना कंफर्टेबल फील करता है, और आपको कितना इजी रखता है। तो सारी चीज़ें जानते हैं हम एक दफ़ा फिर नुमान भाई से। नुमान भाई, अब बताइएगा ये कौन सा मॉडल है और इसकी प्राइस क्या है? जी, ये T-Dagger कंपनी है, ये भी रेड ड्रैगन की ही कंपनी है, बस सेम रिलेटेड है। मतलब हमारे पास मॉल से सेम ही आता है इनका। ये भी वायरलेस है और बहुत ही स्मार्ट कीबोर्ड है। इसके अंदर बैटरी लगी होती है, ये आप चार्ज करके फिर भी यूज़ कर सकते हैं। ब्लूटूथ भी है, और इसके अलावा RGB लाइट्स है। मैकेनिकल कीबोर्ड नहीं है, मतलब कि इसके बटन रिमूव नहीं कर सकते आप। और उसके अलावा प्राइस रेड ड्रैगन की सेम ही है। ये वायरलेस कीबोर्ड की 8000 तक है। ये छोटा सा भी 8000 का भाई? हाँ जी, छोटा भी 8000 का है, क्योंकि ये रेड ड्रैगन वालों का ही है तो उनकी प्राइस थोड़ी ज़्यादा होती है। ब्लूटूथ ये वायर भी हो सकता है और आप वायरलेस भी इसको यूज़ कर सकते हैं। 2 फंक्शन है इसमें। बाकी स्पेक्स वगैरह सेम है इनकी। आप अपनी एक दफ़ा लोकेशन बता दें। जी, हमारी इस्लामाबाद में शॉप है, F7 मरकज़ में, सफ़ा गोल्ड मॉल की बैक साइड पे पार्किंग के सामने OPTP है, उसकी बेसमेंट में गेम सेंटर के नाम से शॉप है। शॉप नंबर 8 है, गेम सेंटर। या फ्रेंड्स, नुमान भाई पास और कौन सी चीज़ होती हैं गेम से रिलेटेड, ये भी इनसे पूछ लेते हैं ताकि आपको एक ही शॉप में आपको सब कुछ मिल सके। तो फ्रेंड नुमान भाई, आपके पास और गेमिंग की कौन कौन सी चीज़ें होती हैं? हमारे पास गेम की हर चीज़ मौजूद है। मतलब कि प्लेस्टेशन में PlayStation 5 लेटेस्ट मशीन है, वो है, उसमें आपको डिस्क एडिशन भी मिल जाएगा, डिजिटल भी मिल जाएगा, PlayStation 4 मिल जाएगा, प्रो मिल जाएगा, PS3 मिल जाएगा, Xbox 360 मिल जाएगा, Xbox 1 मिल जाएगा, 1S मिल जाएगा, 1X मिल जाएगा, सीरीज़ S और सीरीज़ X जो लेटेस्ट मॉडल है माइक्रोसॉफ्ट के, वो भी मिल जाएंगे। उसके अलावा इनके रेसिंग व्हील्स हैं, कंट्रोलर्स हैं, कीबोर्ड्स वगैरह, निंटेंडो स्विच के कंसोल हैं, OLED है, डबल बैटरी है, लाइट है। ये सारी गेमिंग कंसोल जितने भी हैं वो सारे हमारे पास अवेलेबल और होल सेल पे हमारे पास होते हैं। ये नहीं है कि एक्स्ट्रा प्राइसेस हों। जो पाकिस्तान में सबसे बड़ी शॉप है ना हमारी, लाहौर में गेम स्टोर के नाम से, वही ब्रांच है हमारी गेम सेंटर F7 इस्लामाबाद में। तो हमारा होल सेल का काम होता है, हर चीज़ आपको होल सेल रेट पर मिलेगी इंशाल्लाह। या फ्रेंड्स, गेम की कोई भी चीज़ हो वो आप नुमान भाई से ले सकते हैं, और इनका ऑफिशियल जो स्टोर है वो लाहौर में, और उसी की ब्रांच इन्होंने F7 इस्लामाबाद में ओपन की हुई है। तो नुमान भाई का मैं कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कर दूँगा, कोई भी गेम से रिलेटेड आप इनसे इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, और इन प्रोडक्ट आप एक दफ़ा यूज़ करें, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। तो मिलते हैं गुरु जी साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।